This is a 40 kg block. Now, please tell me one thing. Mayank, if suppose I push it by 10 Newton, there'll be some friction force. Will that deformation which is happening niche, will that deformation happen at every point? Yes or no? Yes, sir. Yes, sir. If this point will move X, this point will also move how much? X. Yeah. Is not exactly same equal. Okay. So pay attention. If I say the upper body is rigid, in that case, will every point of the rigid body move X or not? Yes, yes sir. Rigid body ki to definition hi woh. So the lower one will be forced to move by X every point wherever there is contact. Have you got this? Yes, sir. So, will the friction force be there on the whole surface or only some part? The whole surface. Have you understood this logic? Yes, sir. Mayank, do you differ with this? No, sir. See, please understand, I am not giving you an answer. I am giving you the logic behind the answer. Please understand. So, if the logic is acceptable, then there is no confusion. Now, please tell me, if I say these are two blocks of 20 kg each, and they are in contact with each other. Now what will happen, ma'am? So the first will get deformed. Both are rigid, both are in contact. Now what will happen? Sir, there are basically two concepts. One which you've just said, explained, and the other concept where हम लोग दोनों bodies को independently free body बनाते हैं। बेटा अब आप पहले क्या करते थे उसे छोड़ दीजिए। अभी आपको कुछ समझ में आई चीजें। Till now whatever you have learned in whole of your life, now apply that and tell me. These two are rigid bodies in contact. There is no gap between them. Now give me the answer. The same. So Mayank, are you clear? Sir, but digest नहीं भाई. अब यार अब आपको digestive problem है, what can I do about it? एक चीज बात पूछता हूँ आपसे. सर, यदि हम दूसरी block को हटा देंगे उस केस में, तो फिर क्या होगा सर उसके? उस केस में difference है. If I don't have the other block, then there is a difference. सर, क्या होगा उस केस में? अरे भाई, उस केस में पूरी की पूरी इस पे लगेगी. अभी भी तो हम वही चीज अच्छा वो रिजिड है उससे समझ क्यों नहीं रहे हो यार. अगर देखिए, फ्रिक्शन फोर्स बिना डिफॉर्मेशन के हो ही नहीं सकती. क्यों नहीं हो सकती? बिकॉज दैट इलास्टिक डिफॉर्मेशन इज द रीजन बिहाइंड स्टैटिक फ्रिक्शन बीइंग वेरिंग फ्रॉम जीरो टू द मैक्सिमम वैल्यू. प्लीज अंडरस्टैंड दैट. सो दोज इलास्टिक डिफॉर्मेशन. और एक और मैं उससे भी बारीक जाता हूं. कुणाल बेटा, किस पे ध्यान दे रहे हो? नहीं, और नमन, आप किस पे ध्यान दे रहे थे? मैं बोल रहा था कि इस क्वेश्चन में रिजिड बॉडी, दैट इज द कैच. रिजिड बॉडी नहीं होगा, वी कैन यूज आवर प्रीवियस लॉजिक एंड गेट इट डन. हाँ हाँ, तो अब आ रहे ना, ध्यान दीजिए. अभी इन चीजों पे देखिए, कहीं पे भी आई विल नॉट लीव अ स्कोप ऑफ एनी कंफ्यूजन. So I am clearly mentioning to you that these two are rigid bodies. They are in contact. There is no gap between them. Obviously, then I am asking you that question. So now, Mayank, we'll discuss it thoda sa aur extra. Now, can you explain? You understood the logic, na? So friction force wo jo zero to maximum vary kar rahi hai, that is because of elastic deformation. And that deformation will actually lead to a little movement. Actually, that movement is not relative. That movement is, those cold welds are still existing. They have not been broken. But that bond length has increased. Forget about actually them moving. It is at such a micro level. It is at such a small level that those bond lengths are extended. Matlab, jo electro, abhi jo ye cold welds hain, they are kis tarah ke bonds hain? What kind of forces are there? Electromagnetic forces? Yes. In fact, can you tell me when you push a chair, what are the kind of forces which are acting? Contact force. Contact force, friction. No,
What is that contact force, bhai? It is also electromagnetic force. Your hand is made up of atoms, electrons, protons. You push a ball, that is also made up of that. So the nature of forces ultimately is going to be electromagnetic only when you are pushing a ball also. So please understand. So these cold welds are something on those electromagnetic nature of forces where the bond length, the distance has increased. And that deformation is also, so even elastic deformations are in that range where the body tries to recover. We'll do all these things, SHMA, simple harmonic motion, oscillation of charges. Abhi, right now, aap bas itna samajhe. Are you clear about this? Yes, sir. Now, this is in a very debatable zone. Please understand. Any teacher can take any exceptions to explain this. ऐसे बहुत सारे लोग मिलेंगे जो आपको इसको सुन के बोल देंगे भैया इसको लगा रहे हैं तो यही कवर करेगा ये नेक्स्ट वाले को तो पुश पता है मैं खुद इसका क्या एग्जांपल दिया करता था सुनिए मैं इसका बोलता था कि भैया एक टिकट खड़े हुए हैं लेने लाइन में पिक्चर का अब पीछे वाले आदमी को कोई पुश करे तो पहले तो वो खुद ही रोकने की कोशिश करेगा और अगर खुद नहीं रोक पाएगा फिर आगे वाले को पुश करेगा मैं ये लॉजिक दिया करता था समझिए विच कोइंसाइड्स विद योर लॉजिक जो आप लोग दे रहे थे अभी थोड़े लेकिन प्लीज समझिए ये रिजिड बॉडी क्या चीज है वो आदमी नहीं है यहाँ पे फ्रिक्शन फोर्स एक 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 होती है टॉर्क से आप बैलेंस कर रहे हैं वो सब कहानी डिफरेंट है वो दैट सिचुएशन इज नॉट वेरी एनालॉगस टू दिस आर यू क्लियर एंड आई एम एक्सप्लेनिंग यू द माइक्रो लेवल मैकेनिज्म ऑफ इट नाउ कमिंग आउट ऑफ इट प्लीज पे अटेंशन ध्यान दीजिए Now, if this is 10 Newton pulling, please pay attention. And if I tell you again, the bodies are rigid and the string is ideal, inextensible. And if I say string is inextensible and there is no slack in the string, ये सारी चीजें बोलती हैं. पहले से कोई slack नहीं है. Now, please tell me what will be the friction force here and tension. The friction force. Correct. Bodies are rigid. String is inextensible. And there is no slack. If we see in totality, we know that total friction. Yes. Sir. Attention. पूछो कुछ. बोलो बोलो. सर मैंने जे का क्वेश्चन देखा था सर 97 वो नहीं मुझे याद सर हाँ सर 97 का ही था इंक्लाइन प्लेन सेकंड पेपर का हाँ तो बेटा सब उसी की तैयारी कराई जा रही है ड्रोन वाली ये सब सर आपको कैसे पता चला भैया वो सबसे डिबेटेबल क्वेश्चन है उसके लिए हर बुक में अलग सॉल्यूशन दिया होता है और हर टीचर क्लेम करता है कि आई नो द राइट आंसर समझिए सर आपने क्लेम कर दिया क्वेश्चन क्या है क्वेश्चन नहीं आई विल एक्सप्लेन टू यू द क्वेश्चन आल्सो व्हाट आई एम सेइंग इज फर्स्ट आई विल मेक यू स्टडी द थ्योरी बिहाइंड इट आई विल मेक यू स्टडी द टेक्स्ट बिहाइंड इट एंड देन फाइनली व्हेन यू विल बी योरसेल्फ एबल टू आंसर दैट कॉन्फिडेंटली सी मेरा आई एम नॉट द सुप्रीम कोर्ट जज आई बिलीव दैट आई एम अ वेरी रैशनल पर्सन मतलब मैं अपनी वाइफ को भी यही बोलता हूँ कि मेरे से अच्छे लोग हो सकते हैं लेकिन मेरे से रैशनल इंसान आपको नहीं मिलेगा लाइफ में ना जब कभी थोड़ा आर्ग्यूमेंट होता है हमारा तो समझिए इस चीज को मैं आपको सिर्फ रैशनैलिटी सिखाऊंगा मैं आपको ये नहीं बोलूंगा कि यही फॉलो करना है और यही राइट और फिर जब आप थ्योरी पढ़ लेंगे टेक्स्ट पढ़ लेंगे फिर आपको अपने आप समझ में आएगा कि वेदर आई एम मेकिंग सेंस और समवन एल्स हू इज सेइंग एनीथिंग इज मेकिंग सेंस क्लियर तो अभी पेशेंटली समझिए ये मैकेनिज्म समझ में आया नाउ यू हैव टू गो होम आपके लेवल की बुक्स में बहुत ज्यादा नहीं दिया होगा फ्रिक्शन के बारे में आप फ्रिक्शन के लिए कोई एक स्पेशलाइज्ड बुक आप में से अगर किसी को सच्ची में फिजिक्स को लव करना है मैं अभी जानबूझ के अभी तक नहीं उतना ऐश्वर्या हंस के हो रहे हो बेटा हाँ तो एक बुक होती है पेनमैन लेक्चर्स हैव यू हर्ड ऑफ देम पढ़ी है सर पढ़ी लेकिन अभी समझ में कहां से आई होगी सर
शुरू का 200 पेजेस पढ़ा। हाँ शुरू का समझ में, हाँ उसको पढ़ते रहना बस। अगर फेनमैन लेक्चर्स पार्ट वन एंड पार्ट टू पढ़ ली तो सुबह आपको इंडिया में फिजिक्स में कोई बीट नहीं कर पाएगा, समझ लो। सब कुछ नहीं समझ आता। हाँ अभी नहीं आ रहा होगा ना, धीरे धीरे जब फंडे बनेंगे तब सब क्लैरिटी। काफी कुछ आ जाता है बट स्टार्टिंग वाला थोड़ा धक्के वाला चैप्टर है। मोस्ट द मोस्ट ब्यूटीफुल बुक ऑन फिजिक्स टेक्स्ट क्योरिंग लेक्चर्स ऑन फिजिक्स बाय फेनमैन। लेट मी डू दिस क्वेश्चन नंबर 21, ऑल ऑफ यू प्लीज बी अटेंटिव। Friction coefficient between the board and the floor as shown in figure is mu. Find the maximum force that the man can exert on the rope so that the box does not slip on the floor. Please pay attention, this is a block. ऐश्वर्या, आपको ही, यू हैव टू आंसर दिस एंड एवरीवन हैज टू बी वेरी वेरी अटेंटिव एंड बी, यू हैव टू बी लुकिंग एट द बोर्ड ओनली, नोवेयर एल्स। नो डिस्कशन इज सपोज टू हैपन इन द क्लास। ऐश्वर्या यू हैव टू टेल मी, आई वांट टू मेक फाइंड द मैक्सिमम फोर्स। तो अगर मैन मैक्सिमम फोर्स लगाएगा ऐश्वर्या यहाँ पे तो क्या होने लगेगा? अगर मैक्सिमम फोर्स एफ मान लू तो क्या होने लगेगा? अगर मैक्सिमम से तो जिस ब्लॉक पे वो खड़ा है मूव करने लगेगा, लाइक स्लिपिंग स्टार्ट हो जाएगी। स्लिपिंग स्टार्ट हो जाएगी, स्लिपिंग स्टार्ट होने वाली है, स्लिपिंग स्टार्ट होने वाली है। तो द फ्रिक्शन फोर्स एक्टिंग विल बी मैक्सिमम और लेस देन मैक्सिमम? मैक्सिमम। तो मैं यहाँ पे ये मान सकता हूँ कि द फ्रिक्शन फोर्स विल बी म्यू इनटू नॉर्मल रिएक्शन हियर, एम आई राइट? यस। ऐश्वर्या नाउ यू हैव टू टेल मी व्हाट इज द टोटल नॉर्मल रिएक्शन। वन मिनट, मैन एंड ब्लॉक को मैं एक सिस्टम मान लेता हूँ। ऐश्वर्या कैन यू टेल मी व्हाट आर द फोर्सेस? वन इज बिग एम जी, स्मॉल एम जी एंड लेट द नॉर्मल रिएक्शन बी एन। नाउ कैन यू टेल मी व्हाट इज द फ्री बॉडी डायग्राम ऑफ द मैन? ऐश्वर्या आई एम अज्यूमिंग द मैन एंड द ब्लॉक टू बी एज वन सिस्टम, सो व्हाट आर द फोर्सेज एक्टिंग ऑन द मैन एंड द ब्लॉक बोथ? सर टेंशन अपवर्ड्स, एफ F, yeah, and then tension. Mg. Mg. Mg and normal reaction. And friction force. Tension also. Will it be F max only or not? Yes, sir. T. Clear. Now, Ashwarya, vertical motion के लिए equation बोलिए fast. Then F max. Minus mg small minus small mg minus m plus mg plus n normal reaction is equal to 0. And Ashwarya horizontal motion ke liye fast. So f minus mu n f minus mu n is equal to total ka mass m plus m. Zero slipping unit. Oh sir. It is about to slip, so acceleration is zero. Now, ho gaya question, khatam. Find the maximum force that the man can, does not slip. Ab hamara aim hai F nikalna, not N. N nikalta hai, N is F by mu. Ashwarya, ye question ho gaya, isme kya problem thi? I answer 1 plus, I think. Sir, 23rd question. Haan, please listen to this. All of you, please remember this. किसी भी क्वेश्चन में सिर्फ एक ही चीज का खेल होगा, सुनिएगा, हर क्वेश्चन में। क्लियर? क्लियर फ्री बॉडी डायग्राम, नथिंग एल्स। आप नीट फ्री बॉडी डायग्राम बनाएंगे वो क्वेश्चन 100% सॉल्व होएगा, बस दैट इज द ओनली गेम। पूरा न्यूटन्स लॉस, पूरा फ्रिक्शन में खेल सिर्फ एक ही चीज का, फ्री बॉडी डायग्राम। क्लियर? अभी किस किस से नहीं हुआ था ये पहले? Now you have understood? Yes. I just made a free body diagram. I just wrote the equation. That's it.